आखिर क्या वजह है कि बर्ड्स वी शेप में ही उड़ते हैं? इसके पीछे क्या कारण है, तो चलिए जानते हैं। दरअसल ऐसा वही पक्षी करते हैं जिन्हें लंबी दूरी तय करनी होती है। अपनी लंबी दूरी के दौरान इन्हें अपनी ऊर्जा बचाए रखनी होती है ताकि ये लंबे समय तक बिना थके उड़ सके। जब पक्षी वी शेप में उड़ते हैं तो सबसे आगे वाले पक्षी के पंख फड़फड़ाने के कारण हवा में हलचल होती है, जो कि पीछे उड़ रहे पक्षियों को उड़ने में थोड़ी हेल्प करती है, जिससे पक्षियों को उड़ने में थोड़ी कम मेहनत करनी पड़ती है। जब आगे वाला पक्षी थक जाता है तो पिछले वाला उसकी जगह ले लेता है और इसी तरह पक्षी बिना थके लंबी दूरी को तय कर पाते हैं।